सर आप कायरोप्रैक्टर हो ना? हाँ, आप वही जॉइंट में से आवाजें निकालते हो ना? सिर्फ जॉइंट्स, सब में। ये बोल्स्टर है, इसमें से भी आवाज है। ये पिलो है, इसमें से भी आवाज है। बस कर इलेक्ट्रोड्स, ब्रीद इन, ब्रीद आउट। बस कर दे भाई। तो आपको बेंडिंग भी अवॉइड करना है। पेन, हाँ, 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 हाँ।